पता नहीं बॉडी में खून बने इसके लिए हम क्या क्या खाते पीते हैं। तो एक और खून बनाने वाली चीज़ जो खाई भी जाएगी पी भी जाएगी आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और हेल्दी तो इतना है कि आप पूछो मत। तो चलिए इसको बनाने की हम विधि शुरू करते हैं। इसे कहते हैं कांजी। तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं हमारी कांजी, जो कि तो बहुत ही हेल्दी डिश है ये। और ये बनती है हमारी ये ब्लैक वाली गाजर और चुकंदर से। ये गाजरें ना सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में मिलती है और आयरन इसमें इतना ज़्यादा होता है ना, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। और चुकंदर में भी आयरन बहुत होता है। ये दोनों चीज़ें खून बढ़ाने के काम आती हैं। और ये चीज़ें ना बहुत ही सिंपल से तरीके से बनती है, सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट से, एक नमक और एक राई के दाने। और ये रहा हमारा मिट्टी का मटका। इतना बहुत ही सुंदर मिट्टी का मटका लिया है मैंने स्पेशल हमारी कांजी बनाने के लिए। तो हमारी कांजी का जो है ना, मैंने सारा का सारा एकदम ही रेडी करके रखा हुआ है। चुकंदर और ये ब्लैक गाजर, जो कि तो बहुत ही रेयर गाजर है, ये सब ला के रख लिया है। और ये हमारा नमक रहा है। और गर्म पानी में ना राई के दानों को हमने काफ़ी देर तक भिगो के रखा है, लगभग आधा घंटा। एंड और ये पिसी हुई राई है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, आपको ये वाली रेसिपी बहुत पसंद आएगी क्योंकि हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो इसमें जो है ना, हमें साफ पीने का पानी भरना है मटके में। पानी आप इतना रखिएगा कि उसमें बाद में दूसरे इंग्रेडिएंट आसानी से डल सके, हमें इसका पानी निकाल के फेंकना ना पड़े। ये देखिए आप। और ये हमारा राई वाला वाटर, पिसी हुई राई का पानी। और टेस्ट के हिसाब से हम इसमें डालेंगे नमक। इसे कांजी कहा जाता है, बहुत ही अच्छी डिश है। और इसको हिलाना है। तो राई के साथ में हम चुकंदर और गाजर को इस तरीके से पानी में डिप करके हम धूप में रखेंगे इसे 2 से 3 दिन तक। तो ये फर्मेंट हो जाएगा। जो राई का खट्टा खट्टा टेस्ट होता है ना, ये इसमें अच्छे से रस जाएगा। ये बहुत ही अच्छा बनेगा। आप लोग इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये हमारा ग्लास हाउस है, यहाँ पर बहुत तेज़ धूप आती है। तो धूप वाली जगह पे हमने हमारे इस मटके को रख दिया है। आफ्टर 2 डेज़ ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी होगा। इस कांजी को हम खाते भी हैं पीते भी हैं। कांजी के जो ये चुकंदर और गाजर के पीसेस है उसे खाया जाएगा और इसके पानी को हम पियेंगे। तो दोस्तों ये मेरी कांजी बनके तैयार हो गई है, जो ब्लैक वाले गाजर और चुकंदर से बनाया था, सिर्फ राई के दाने और नमक डाल के। तो ये ना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी तो है ही है, साथ ही साथ टेस्टी भी है। और ये चुकंदर गाजर के पीस को ना फेंकना नहीं है, इसको भी आपको यूज़ में लेना है, इसे खाना है। तो आप सब मुझे मेरी इस रेसिपी के बारे में बताएं, जो कि तो काफ़ी सिंपल है, टेस्टी भी है और हेल्दी तो इतना है ना, खासकर आयरन के लिए। तो आप सब लोग मुझे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अब हम सब मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में। आप सब लोग अपना अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बाय बाय गाइस। जय माता दी, हर हर महादेव जी, जय गुरु जी।